ये लेयर ब्रूडिंग हाउस का कंस्ट्रक्शन चल रहा है। इसमें कंस्ट्रक्शन का काम ऑलमोस्ट कंप्लीट है, बस पिंजरा केज लगने वाला है। केज ब्रूडिंग हाउस बनेगा ये। देख लीजिए कैसा कंस्ट्रक्शन होता है, बहुत ही बढ़िया कंस्ट्रक्शन है। इसमें हम 14,000 बच्चे को पाल सकते हैं एक साथ में। देखिए ये जो गैप आप देख रहे हैं, ये गैप यहीं पे केज आएगा, ये दोनों गैप के बीच में, और केज ब्रूडिंग हम लोग शुरू करेंगे यहाँ पर। बहुत ही बढ़िया फार्म है।